तो हेलो गाइस, देखिए जॉइंट मिला है भाटकल का, डबल पाइप जॉइंट हुआ है होल करके। तो देखिए इसको वेल्ड किया जाता है कैसे। 6013 का रॉड है, देख लीजिए अच्छे से, जो सभी में वेल्डिंग किया जा सकता है इससे। तो ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बस ऐसे खींच दो, वेल्डिंग हो जाएगा अपने आप आसानी से। देखिए दोस्तों, मैंने वेल्डिंग किया है, ऐसे वेल्डिंग किया जाता है। देखिए सबसे आसान हो गया वेल्डिंग करना। तो देखिए 10 कितना लाइट दे रहा है, चमक रहा है, चिपिंग किया है। तो देखिए, थैंक यू, गुड नाइट।